हेलो दोस्तों, यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर एएसआई एसआई की टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। ये आपका दिसंबर 21 से शुरू हो जाएगा, तो अपनी तैयारी कंटिन्यू करते रहें। पूरे यूपी में 2 डिस्ट्रिक्ट में ये टाइपिंग टेस्ट होगा, जिनमें गौतम बुद्ध नगर और लखनऊ है। ये टाइपिंग आपका इन स्क्रिप्ट फ़ॉन्ट पे होगा, तो अपनी टाइपिंग की तैयारी रखें। आप सभी को पता होगा कि हिंदी में आपकी 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड और इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड आपकी इसमें मांगी गई है और एक्यूरेसी 85% इसमें आपकी होनी चाहिए। तो आपका जो टेस्ट था, रिटन टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट को मिलाकर एक मेरिट बनेगी, जिसमें अगर आप शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं तो आपका इसके बाद डीवी होगा और सब कुछ आपका ठीक ठाक पाया जाता है तो आप फाइनली सेलेक्ट हो जाएंगे।